नमस्ते एंड वेलकम बैक टू सोशल बटोरी। तो आज का मेरा पहला न्यूज है मोनो ऑफिशियल की ओर से। तो मोनो ऑफिशियल ने आज एक नया वीडियो डाला जिसमें उसने अपनी सिल्वर प्ले बटन दिखाया है। हाँ, उसको उसका सिल्वर प्ले बटन मिल चुका है। तो उसी वीडियो का एक छोटा सा पार्ट मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर आपको पूरा वीडियो देखना है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। यूट्यूब चैनल का सिल्वर बटन मिल गया है गाइस। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों ने मुझे लाइक किया, फॉलो किया, शेयर किया, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। तो फाइनली मुझे मिल गया अपना सिल्वर प्ले बटन। देखो गाइस, मिल गया। जो एक यूट्यूबर को बहुत ही मेहनत करने के बाद ये तोहफा मिलते हैं। और थैंक यू सो मच यूट्यूबर के टीम को मैं धन्यवाद देना चाहूंगा। आप लोगों ने मुझे ये भेजा और जनता आप सभी को। ये प्ले बटन सिर्फ मेरा नहीं है, मेरा फैमिली मेंबर्स का नहीं है, आप सभी का है। तो हमारा अगला न्यूज है ये भी मोनो ऑफिशियल की ओर से। तो मोनो ऑफिशियल ने जो है वो कंप्लीट कर लिया 200K प्लस सब्सक्राइबर्स। सो यार मेरे तरफ से बहुत बहुत बधाई मोनो ऑफिशियल फॉर कंप्लीटिंग 200K प्लस सब्सक्राइबर्स। तो हमारा अगला न्यूज है कैच लाइव विद यंकी की ओर से। तो कैच लाइव विद यंकी ने जो है कंप्लीट कर लिया है 70K प्लस सब्सक्राइबर्स। और उसका ये कहना है कि वो इस माइलस्टोन को 6 मंथ में कंप्लीट कर ली है। और इसके बाद में बात करते हुए उसने कमेंट्री टैब में ये पोस्ट किया, मैं आपको अभी पढ़ के सुनाता हूं। Within 6 months 70K YouTube family, I have never thought to reach this. Thank you so much to all my YouTube family of continuous love, support and motivating me always. I will give my best, make you happy and satisfied. Keep loving, keep supporting. So यार मेरी तरफ से भी बहुत बहुत बधाई कैच लाइव विद यंकी को फॉर कंप्लीटिंग 70K प्लस सब्सक्राइबर्स within 6 months। तो हमारा अगला न्यूज है इंग्लिश मेकर की ओर से। तो जैसे कि मैंने अपने पिछले वीडियो में ये कहा था कि इंग्लिश मेकर जो है वो अपना पहला Q&A करने जा रहा है। तो वो जो वीडियो है वो YouTube पे आ चुका है। तो उसी वीडियो का एक छोटा सा पार्ट मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर आपको पूरा वीडियो देखना है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। Now let's start the question. Let's reading the question. Hello English Maker, my first question is what was your most embarrassing memory, and my second question is you are single now, tell me. Yeah, pretty girl. Yes, my most embarrassing memory is when I fell in class 12. This is the very embarrassing memory. Yes, obviously I'm single and I'm ready to mingle with you. Okay, naughty. और इसी वीडियो में आगे हमें इंग्लिश मेकर ने ये भी बताया कि वो जो है वो इसी साल के एंडिंग में अपना फेस रिवील करने वाला है। वो वाला पार्ट भी मैं आपको दिखा देता हूँ। And my beautiful face is unboxing very soon in November. Only 2-3 months left. So guys, thank you. Keep waiting. तो हमारा अगला न्यूज है मशहूर कॉमेडियन राजपाल यादव की ओर से, जिनको मेरे ख्याल से आप लोग सभी जानते ही होंगे। तो उसका जो फेसबुक अकाउंट है, उसका जो फेसबुक पेज है वो हैक हो चुका है। और उसके बारे में बात करते हुए राजपाल यादव ने इंस्टाग्राम पे ये पोस्ट किया। हाय दोस्तों, मैं हूं आपका राजपाल और मैं आपको एक सूचना देना चाहता हूं कि हमारा फेसबुक पेज हैक हो गया है। किसी बदमाश ने हैक किया है। ट्विटर और इंस्टाग्राम अब हमारे पास है, लेकिन हमने साइबर पे भी हम रिपोर्ट कर रहे हैं। आप लोगों को भी मैंने इंस्टाग्राम के माध्यम से बताया है कि प्लीज अभी अगर कोई भी उल्टा सीधा कुछ भी पोस्ट होता है तो मैं नहीं कर रहा हूं, वो कोई क्रिमिनल कर रहा है और इसकी पूरी जो है वो इन्वेस्टिगेशन चल रही है। तो अभी अगले 24 घंटे या 48 घंटे जो भी पड़ता है उसको या तो इग्नोर करिए या उसकी रिपोर्ट करिए या उसको डिलीट करिए। लव यू ऑल, थैंक यू सो मच। तो यार आज के लिए मेरे पास बस इतना ही न्यूज था। अगर आपको ये वीडियो पसंद है और ये वीडियो थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगे तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए। और अगर आप सोशल मीडिया से अपडेटेड रहना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। और जिन लोगों ने भी सोशल बटोरी चैनल को सब्सक्राइब करके रखा है उसको दिल से थैंक यू यार। और जिन लोगों ने अभी तक नहीं किया तो कोई जल्दबाजी नहीं यार, आराम से कर लेना।